यहाँ से यहाँ तक की विड्थ है वो होगी 12 इंचेस की, यानी 12 इंचेस है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और जो इसका ये वाला एरिया है ये है 9 इंचेस का। अच्छा, मेन चीज एक और जो है वो मोस्टली हम लोगों से सवाल होता है कि इसके बीच का गैप कितना है, तो जानी ये वाला जो गैप होगा ये होगा 8 इंचेस का, ठीक है। तो आप सबके लिए जो है वो कंप्लीट मैंने मेजर करके यहाँ पर मैंने रखा था कि जो है वो इसमें बता देती हूँ। आप जो है उसको मल्टीपर्पज तरीके से यूज कर सकती हैं। अगर आपने इसमें फ्रूट्स रखने हैं, वेजिटेबल्स रखना है, ऑर्गेनाइज करनी है कोई चीज, वो आपकी अपनी मर्जी है। हाइट विड्थ वगैरह सब कुछ मैं आपको जो है वो बता दूंगी, मेजरमेंट मैंने करके रखी है इसकी। अच्छा, जो इसकी पूरी हाइट है ये 23 इंचेस की होगी, ठीक है।